बेबी चलो उठो, सुबह हो गई। हाँ। चाय पी लो, ये आपकी पेट्रोल वाली चाय। हाँ। देखो दांत कितना गंदा हो गया है आपका, ब्रश ब्रश करती नहीं हो। कुल्ला करो मुंह। चलो अब मेरे प्यारे प्यारे हाथों से खाना खा लो। अरे बेबी पेट गड़बड़ हो गया। पेट गड़बड़? हाँ। बेबी जल्दी करना, मैं वेट कर रहा हूँ। जैसे स से सेप्टिक होता है वैसी स से सब्सक्राइब होता है।